तो ये आप बाइक देख पा रहे हैं दोस्तों, ये हीरो की स्मार्ट बाइक है। देख सकते हैं जो इसका चैन होता है, अभी आपको दिखाएंगे। चैन के ऊपर देख सकते हैं यहाँ से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, आप सुन सकते हैं आवाज़। इस तरीके से बहुत बुरी आवाज़ आ रही है। इसके मतलब क्या होता है अभी आपको हम दिखा रहे हैं, बता रहे हैं। इसके मतलब ये होता है दोस्तों, चैन बहुत ज़्यादा लूज है। देखो अभी आपको हम खोल के दिखा रहे हैं इसे, चैन कवर को। तो दोस्तों हमारा कहना ये होता है कि आप 1000 या 1500 किलोमीटर के बीच में एक बार चैन को टाइट ज़रूर करवा लें। देख सकते हैं चैन बहुत ज़्यादा लूज है। अगर ये चैन मान लो उतर गई या टूट गई, इसमें फंस गई, तो जो पिछला टायर होता है जाम हो जाता है दोस्तों। तो ऐसी लापरवाही मत करें। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर।